दोस्तों ये लड़का अपने हाथों में एक टेप लेता है और उससे अपने दोस्तों के पास जाता है, जिसके बाद वह लड़का वहां पर रखे गए बॉक्स के अंदर चला जाता है। बॉक्स के अंदर जाने के बाद ये लड़का उसके हाथ को जो इस तरीके से टेप से बांध देता है, जिसके बाद वो बॉक्स को चारों तरफ से बंद कर देते हैं और ऊपर से टेप लगा देते हैं ताकि वो लड़का बाहर ना निकल सके। अच्छे से बॉक्स में टेप लगाने के बाद में वो लोग इंतजार करने लगते हैं कब वो लड़का बाहर आएगा। तभी पीछे कार आने लगती है। आगे इस लड़के के साथ क्या हुआ ये जानने से पहले आप हमारे देश के इंडियन आर्मी के थोड़ा सा भी सम्मान करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना यार। उसके बाद गाड़ी बहुत तेज से आती है और बॉक्स में ठोक देती है जिसमें लड़का था। वो लोग बॉक्स को चेक कर रहे थे, तभी वो लड़का गाड़ी से बाहर निकलता है।